Good morning, student. I hope that you all are fine and enjoying the classes. Today we are just try to read about a task that is a rainy day. And as we know that writing task is very easy, but you have to keep in your mind that it should not be more than 100 to 120 words. So you have to be in limitation of words and try to choose good words. I have already told you in the last video, you can see what are the rules and regulations to write a task. So today we will take a task that is a rainy day, and there are so many tasks more. We can discuss about these also. So I would like to tell you about these tasks. The first one is an educational tour, a rainy day. Today we are just discussing about a rainy day, and before some time we have discussed about an important day in my life, that is my birthday party or a birthday celebration. So two tasks we have done, and today we will discuss about the rainy day. So the tasks are so many, and you can go through these also and try to tell me that on which topic do you want make me video, and I will make videos for you. And it is not to watch the video only, try to write down and have some important topics from the video, and you have to watch the video clearly from the beginning to the end. I have seen that most of the students see the video for 3 minutes and 4 minutes. This is the average time for them. Some come for the watching video. So please avoid these mistakes and start learning in a better way. So today I will explain it for you, and how to write I will tell you also. So let's start. So these are the topics I want to read for you once. Day, sports day at my school, celebration on Deepavali, an Indian wedding, career day in school, the annual day function or the prize distribution function, 13th SUPW camp, 14th the first day of my annual examination, the Independence Day function, my new house, a farewell party and a solar eclipse. So these are some tasks on which you can write. And you have to start writing. It is not a day's task. It is not a day's work. It takes some time. So please spare some time for your studies. Though some people understand and think that it is very easy, and though it is not easy and not so much hard. Well, so the question here, write a task in 100 to 120 words giving description of an event on a rainy day based on the hints given below. So, आप समझ गए होंगे कि आपको 100 से 120 शब्दों में एक इवेंट लिखनी है, एक टास्क लिखनी है एक इवेंट पे, जो कि रेनी डे है, बरसात का एक दिन. आपको नीचे कुछ हिंट्स दिए गए हैं. क्वेश्चन जब आएगा आपके एग्जाम्स में तो इसी तरह से हिंट्स दिए हुए आएंगे. अ रेनी डे, वेदर प्लीजेंट, तो आपको इसको सेंटेंस में यूज करना है या फिर अपने अनुसार आप कर सकते हैं. फेसेज ऑफ फार्मर्स, फेसेज ऑफ फार्मर्स ग्लो, किसानों के जो चेहरे हैं वो चमक उठते हैं. पैसेंजर्स स्ट्रेंडेड, पैसेंजर्स को थोड़ा सा व्यवधान हो जाता है, वो रुक जाते हैं. बर्ड्स एनिमल्स एंजॉय प्लेजर्स एंड पेन्स. सो द रेन कम्स एंड वी हैव सम प्लेजर, दो वी हैव सम पेन ऑल्सो. सो यू हैव टू हैव अ कॉन्ट्रास्ट. आपको दोनों ही चीज़ें बतानी है कि कितना प्लेजर फील होता है और कितना पेन फील होता है. हाउ टू राइट, दैट इज यू हैव टू यूज गुड वर्ड्स एंड डिक्शन. And it is very easy to use good diction when you start reading. So first you have to start reading daily, on daily basis. Try to read newspaper, and if you don't have time to read newspaper, then your books are unlimited. You have to read and go through them and try to find out some suitable task out of these. After that, write in these your own words and try to get it checked from your seniors. Suppose your brother is in first year, second year, then he will check it out. Otherwise you can send me through a PDF. I will check it and I will let you know how you have to improve. Aapka words kaisa hai, aapki grammar kaisi hai, aapke examples kaise hain, aur aapko isko ek paragraph ke roop mein hi lena hai. And let's see. Here I had given you an example ki kis tarike se hogi. Aise aapka heading hoga.
हेडिंग के नीचे एक ही पैराग्राफ में आपको ये लिखना है। यदि सब्जेक्ट की डिमांड होती है तो छोटा पैराग्राफ चेंज हो सकता है, बट इट इज़ बेटर टू बी इन अ सिंगल पैराग्राफ। सो यहाँ मैं इसको पढ़ देता हूँ। अ रेनी डे इज अ डे ऑफ हसल बसल फॉर द बिगिन बींग्स ऑफ दिस ब्लू प्लेनेट। टेरिटोरियल एंड एक्विटिक बींग्स स्विंग इन टू एक्शन। द वेदर बिकम्स प्लेजेंट। पीपल गो फॉर आउटिंग फॉर फन एंड फ्रॉलिक। फेसेज ऑफ फार्मर्स ग्लो इफ द रेन इज फेवरेबल और बिकम ग्लूमी इफ इट इज अदरवाइज। पैसेंजर्स मे फाइंड देमसेल्व्स स्ट्रैंडेड इफ अ रेल और अ रोड ब्रिज कॉलैप्स। बर्ड्स टू एंजॉय देयर फ्लाइट्स ऑफ अनलिमिटेड स्काई। एनिमल्स ऑल्सो कम आउट ऑफ देयर हाइडिंग प्लेसेज एंड एंजॉय द प्लीजेंट वेदर। डियर्स हूप हाई एंड रिजॉइस रनिंग फास्ट इन ग्रुप्स। पीकॉक डांस ब्यूटिफुली एंड सिंग मेलोडियसली। इन द इवनिंग फ्रॉग्स एंड टॉड्स क्रॉक नियर अ पूल। एट नाइट मॉथ्स फ्लाई अगेंस्ट द लाइट फॉर देयर लव फॉर इट एंड सेक्रीफाइस देयर लाइव्स दस दैट इट्स प्लेजर्स एंड पेंस। इस प्रकार एक रेनी डे आपके लिए होता है। पैराग्राफ एक रहेगा, ऊपर हेडिंग रहेगा और इस तरीके से नीट एंड क्लीन हैंड राइटिंग में आपको ये लिखना है। और ये फॉर्मेट हमेशा ही ध्यान रखना है, क्योंकि फॉर्मेट के आपको नंबर मिलते हैं। यू विल स्कोर सम मार्क्स ओनली ऑफ फॉर्मेट, सो डोंट चेंज द फॉर्मेट एंड स्टार्ट राइटिंग। एंड वन थिंग मोर, आप जैसे 11th में है तो 12th की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, सो 12th बोर्ड में जो नोटबुक आपके आएगी उस नोटबुक को ध्यान में रखते हुए आपके पैराग्राफ स्टाइल होनी चाहिए। सो आपको एक बड़ा रजिस्टर लेना है, छोटे नोटबुक्स नहीं लेने हैं, रजिस्टर लेने हैं, वो भी थोड़ा शक्ल का ऐसा हो कि आपकी बोर्ड एग्जामिनेशन की नोटबुक जैसा लगे। सो यू हैव टू स्टार्ट राइटिंग वंस ट्वाइस थ्राइस एंड फोर टाइम्स अंटिल यू गेट सक्सेस। आपको लगने लग जाए कि अब तो मेरा हाथ आराम से लिख सकता है, तब तक आपको इसको छोड़ना नहीं है। तो चलते हैं अब इसके कुछ हार्ड वर्ड्स जो हमें नहीं आ रहे हैं, सम हार्ड वर्ड्स वी हैव टू नो। वेरी सिंपल, A rainy day is a day of hustle bustle for the beings of this blue planet. या hustle bustle जो हमारे रोज के काम होते हैं, daily chores, उनको हम बोलते हैं hustle bustle या फिर व्यस्ततम जीवन। The beings creatures on this planet, of this blue planet here refers to the word earth, हमारी धरती माँ, the mother earth is denoted as blue planet. Territorial and aquatic. Territorial, those who are living on land, and aquatic, those who are living on in water. So territorial and aquatic beings swing into action. Territorial and aquatic beings, creature हो गया, swing into action. Swing into action का मतलब काम में लग जाते हैं। The weather becomes pleasant, मौसम सुहावना हो जाता है। People go for outing. For fun and frolic, people go for outing. Outing का मतलब होता है पिकनिक के लिए जाना, बाहर जाना। Fun and frolic, आनंद और मस्ती के लिए। Faces of farmers glow if the rain is favorable. जो किसानों के चेहरे हैं वो चमकने लग जाते हैं यदि बारिश फेवर की हो जाती है, पक्ष की हो जाती है। और become gloomy, उदास हो जाते हैं, if it is otherwise, और यदि फेवर की बारिश नहीं होती है। तो सभी के साथ होता है, घर पे कुछ मिल जाता है तो हमें अच्छा लगता है, और वही चीज़ नहीं मिलती है तो थोड़ा उदास हो जाते हैं। तो फेवरेबल मीन्स अपने पक्ष का, और अदरवाइज विपक्ष का मीन्स जो अपने पक्ष का नहीं। ग्लूमी मीन्स उदास, और ग्लो चमक मीन्स खुश चेहरे, और यहाँ ग्लूमी उदास चेहरे हो जाते हैं। पैसेंजर्स में फाइंड देमसेल्व्स, अब पैसेंजर्स द पर्सन हु कम्स एंड गोज ऑन द वे, पासर्स बाई जो पास से गुजरते हैं उनको हम पैसेंजर्स कहते हैं। देमसेल्व्स खुद ब खुद स्ट्रैंडेड, थोड़े से व्याकुल हो जाते हैं। इफ रेल और रोड ब्रिज कॉलैप्स, कॉलैप्स का मतलब होता है ढह जाना, तो वो ऐसा ऐसे महसूस करते हैं अपने आप को जब ब्रिज ढह जाते हैं। ये तो सभी के साथ होता है, रास्ते पे चलने वाले राहगीर हमेशा यही चेक करने की कोशिश करते हैं कि कहीं पुल ढहा तो नहीं है। और बारिश के दिनों में ऐसा कॉमन हो जाता है हमारे जैसे कंट्री में, जहाँ सड़कें रोज टूटती रहती है, बारिश आए या नहीं आए ऐसे ही हालात रहते हैं, तो बारिश में तो ज़्यादा डरावना सीन हो जाता है। और यहाँ देखते हैं, बर्ड्स टू एंजॉय देयर फ्लाइट्स ऑफ अनलिमिटेड स्काई, पक्षियों के लिए खुला आसमान हो जाता है बारिश होने के साथ ही,
वो क्या करने लग जाते हैं, फ्लाइट करने लग जाते हैं, उड़ने लग जाते हैं। द स्काई इज अनलिमिटेड फॉर देम टू फ्लाई, उनके लिए पूरा खुला आकाश रहता है। एनिमल्स ऑल्सो बिकम आउट ऑफ देयर हाइडिंग प्लेसेज, यहाँ हाइडिंग प्लेसेज जहाँ वो रहते हैं, देयर नेस्ट, देयर केव्स एंड ऑल, तो जिनमें वो रहते हैं उनको हम हाइडिंग प्लेसेज कहेंगे, वहाँ से वो बाहर आ जाते हैं। एनिमल्स ऑल्सो कम आउट ऑफ देयर हाइडिंग प्लेसेज एंड एन्जॉय द प्लीजेंट वेदर, जो वेदर बड़ा खुशनुमा हो जाता है उसका आनंद उठाते हैं। डियर्स हूप हाई एंड रिजॉइस रनिंग फास्ट इन ग्रुप्स, अब डियर्स जो हिरन वगैरह है वो बड़े उछलती है, लॉन्ग जंप्स लेती है और रिजॉइस बड़ी खुश हो जाती है, रनिंग फास्ट इन ग्रुप्स, अपने ग्रुप्स में बहुत तेज तेज दौड़ करके आनंद उठाती है। पिकॉक्स डांस ब्यूटीफुली, अब मोर का तो हम कह ही सकते हैं कि बहुत अच्छे से डांस करते हैं। एंड सिंग मेलोडियसली, और बड़े ही धुन में गाते हैं। इन द फ्रॉग्स एंड टॉड्स क्रॉक, फ्रॉग्स एंड टॉड्स, ये फ्रॉग्स कुछ जल में रहते हैं और टॉड्स तो थोड़े जैसे बाहर रहते हैं, इन दोनों को मेंढक ही कहते हैं हम यहाँ, कई लोग इसको भेंक भी कहते हैं, भेंक। सो फ्रॉग्स एंड टॉड्स क्रॉक, अपनी आवाज में आवाज करने लगते हैं। नियर अ पूल एट नाइट, और रात को मॉथ्स फ्लाई अगेंस्ट द लाइट, ये छोटे छोटे कीट पतंगे आ जाते हैं जो लाइट्स के सामने फ्लाई करते हैं। देयर लव फॉर इट, ऐसा कहा जाता है कि उनको लाइट बहुत ज्यादा पसंद है। दे लव लाइट एट नाइट एंड दे कम एंड सेक्रीफाइस देयर लाइव्स, वहाँ आते हैं और अपने जीवन का बलिदान कर देते हैं। दैट इज देयर लाइफ फॉर वन डे टू डेज, बट दे कम एट नाइट एंड सेक्रीफाइस देयर लाइव्स। दिस इज वेरी कॉमन सीन इन आवर लोकेलिटी ऑल्सो, रात को खाना ही नहीं खाने देते, इतने सारे जानवर आ जाते हैं, तो आपको ये सिचुएशंस ध्यान में रखने। तो टास्क लिखते समय सम नेचुरल थिंग्स देयर मस्ट बी इन दैट, दैट मस्ट नॉट बी क्रैम्ड, ऐसा नहीं हो कि रटा रटाया हो। तो आप जब भी कुछ टास्क लिखना स्टार्ट करें, देन ट्राई टू बी कॉन्शियस एंड ट्राई टू यूज गुड वर्ड्स एंड देयर मस्ट बी अ कोहरेंस, उसमें एक तरीके से रिलेटिवनेस भी होना चाहिए, रिलेवेंस होना चाहिए। दस इस प्रकार दैट इट्स प्लेजर एंड पेंस, इस प्रकार बारिश के सुख भी हैं तो दुख भी है। तो ये रहा आपका टास्क, इसी टास्क के साथ अगले दिन किसी न किसी नई टास्क के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। नाउ ट्राई टू लाइक एंड सब्सक्राइब आवर चैनल, जितना जल्दी आप लाइक करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे और बेल ऑल नोटिफिकेशंस को आप हिट करेंगे तो आपको हमारे नोटिफिकेशंस रोजाना मिल जाएंगे। सो प्लीज़ हैप्पी लर्निंग एंड बी हैप्पी।